असलकुम कैसे हैं सब दोस्त उम्मीद करता हूं कि सारे दोस्त अल्लाह के करमो फजल से ठीक ठाक होंगे मैं हुसैन आफ्ताब आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल हरल फिजन क्लब तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि जो हमारी मुर्गी है उसको बहुत ज़्यादा बीमारी ने अटैक किया हुआ है तो उसको अभी मैं मकवन लेके गया था डॉक्टर के पास उसने जनाब हमें दी है कुछ मेडिसन तो आइए आप दोबारा से उसका करते हैं इलाज ये मुर्गी आप देख लें कितनी बीमार है और ये बिल्कुल आराम से बैठी हुई है हरकत भी नहीं कर रही है और दूसरे नंबर पे जो बताई बताइए उसका कार क्या है सारे का सारा इस वीडियो में हम देखेंगे क्योंकि ये जो हमारी मुर्गी है ये पिछले तकरीबन छः से सात दिन हो चुके हैं ये बहुत ज़्यादा बीमार है और ये ख़ुद खुराक भी नहीं खा रही है तो अभी उसको सबसे पहले जो फीड है अपने हाथ से वो देते हैं और उसके बाद उसको हमने देना है एक काढ़ा जो कि हमें डॉक्टर ने बताया काढ़ा किस चीज़ का देना है दूध धोना है उसमें थोड़े से सौंफ डाल के उसके साथ हमने जनाब वो काढ़ा देना है और एक जो गोली है वो भी हमने देनी है मेरे अजीज़ दोस्तों पहला आपने काम करना है तकरीबन कोई थोड़े से जो हैं आपने सौंफ ले लेने सौंफ को आपने दूध में डाल के उसको उबाला दे लेना है उबाला देने के बाद इस रोज की मदद से जिसके आगे ये छोटा सा नॉर्मल पैप लगाया जिससे ये मुर्गी या चूज़ा या कबूतर या जो भी चीज़ है टेंशन नहीं है कोई किसी किस्म की प्रॉब्लम नहीं है इसकी मदद से आपने अपनी मुर्गी को पिलाना है दूध और सौंफ को मिक्स करके उबाला दे लेना है और इसको आपने अपनी मुर्गी को पिलाना है आइए दोस्तों पिलाते हैं जो कि हमें डॉक्टर ने बताया है इस सुरुज में आपने दूध और सौंफ वाले काढ़े को अच्छे तरीके से सुरंज में भर लेना है और सोज में भरने के बाद आपने मुर्गी को पिलाना है जैसे कि सेम टू सेम मैं पिला रहा हूँ अच्छे तरीके से सरुंज में दूध को भर लिया और आइए अब मुर्गी को पिलाते हैं ये नीम गरम करके आपने दूध जो है वो देना है मुर्गी को पकड़ के आपने अच्छे तरीके से अपने हाथ के नीचे सेट कर लेना है और दूध और साँव वाला काढ़ा मुर्गी का मुंह खोल के इस सरोंज को मुर्गी के मुंह के अंदर डाल के सारे का सारा काढ़ा जो है मुर्गी को पिला देना है जैसे कि मैं पिला रहा हूँ बाकी जो बचा है उसको भी आपने अच्छे तरीके से फुल करके डाल देना है पहले मुर्गी का पोर्ट कर लेना है कि कहीं ज़्यादा ना कड़ा दे दिया जाए ज़्यादा कड़ा देने से भी खतरा हो सकता है तो अब आपने उतना कड़ा देना है कि जितना वो हज़म कर सके अब इसको पकड़ के आपने सैड में रख देना है जैसे कि मैंने रख दिया है सबसे पहला काम आपने देख लिया है कि हमने मुर्गी को दूध और सौंफ को उबाला दे के वो पिला दिया है अच्छे तरीके से आपने पिलाना है अब दूसरी चीज़ जो हमें डॉक्टर साहब ने बताई थी कि उसको एक देनी है गोली और ये गोली आप मेरे हाथ में देख रहे हैं अब आइए मुर्गी को वो दे देते हैं और उम्मीद करते हैं कि इन वो जल्द से जल्द ठीक हो जाएगी और आप दोस्तों ने दुआ भी करनी है कि हमारी मुर्गी जो है वो बिल्कुल बेहतर हो जाए यह गोली जो है डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक आपने इनको मुर्गी को खिला देनी है अब इसको अच्छे तरीके से पकड़ के आपने खुड्डे के अंदर रख देना है और इंशाल्लाह उम्मीद है कि यह बहुत जल्द ठीक हो जाएगी जो भी मेडिसिन देनी है मेडिसिन देने के बाद बर्तन को और इस फीडर को आपने अच्छे तरीके से साफ़ करना है तो आइए इसको अच्छे तरीके से साफ़ कर लेते हैं इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे तरीके से इस बर्तन में रख देता हूं ताकि कल को जब किसी चीज़ की ज़रूरत हो आसानी से मिल जाए इस चीज़ को भी वक्ती तौर के लिए हम यहाँ पर रख देते हैं और कैंची को भी इधर रख देते हैं अब इन सारी चीज़ों को अंदर रख देते हैं ये जनाब स्टैंड है जिससे मैं मोबाइल जो इस स्टैंड पर रख के वीडियो बनाता हूँ अब इन दोनों तीनों चीज़ों को अंदर अच्छी जगह पर रख देते हैं कल को ज़रूरत के वक्त काम आए हमने अपनी मुर्गी का मुक़म्मल तौर पे जैसे कि हमें डॉक्टर ने बताया था सेम टू सेम वैसा हमने उसका इलाज जो है कर दिया है दूध और सौंफ उसको उबाल के वो भी हमने पिला दिया उसके बाद एक गोली थी वो भी हमने खिला दी है उससे पहले कुछ कतरे थे वो बताए गए थे वो भी हमने पंद्रह पंद्रह मिनट के बाद छः छः सात सात कतरे उसको दिए अब देखते हैं कि ये मेडिसन ये दवाई जो है ये असर करती है या नहीं करती है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त अपना रखिए ढेर सारा ख्याल दुआओं में रखिए याद अल्लाह हाफिज़